उम्मीद करता हूं कि आप सब अल्लाह वादह शरीक के फजल करम से खैरियत से होंगे और खुशहाल जिंदगी गुजार रहे होंगे और दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला तदहुल्ला शरीक हम सब के नेक और जायज मकासद पूरे फरमाए और तकलीफ दूर फरमाए और हमें पांच वक्त की नमाज के साथ कुरान पाक ब किताब अल्लाह की नाजिल की हुई किताब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब पढ़ने की तौफीक अता फरमाए मेरे भाइयों और बहनों जिंदगी में गम और परेशानियां तो हर इंसान को आती हैं कभी भी इन गमों और परेशानियों से घबराना नहीं है चाहे जब कोई गम आए या कोई परेशानी आए तो अपना सारा गम अपना सारा दुख दुखरा जो भी है अल्लाह शरीक को सुनाए जिसने हमें पैदा किया हमारी जो भी गमी है हमारी जो भी परेशानी है जो भी घबराहट है जो भी तकलीफ है बीमारी है किसी भी किस्म की परेशानी है तो अपने अल्लाह अल्लाहदूला शरीक को सुनाए इसी तरह गम और परेशानियों के लिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सुरह काफ में फरमाया है अल्लाह को पुकारो उसके सफाती नामों के साथ अल्लाह को पुकारो उसके सफाती नामों के साथ जो सूर्य काफ में फरमाया गया है सफाती नाम कौन से हैं जो अल्लाह अलाबाद शरीक के निन्यानवे नाम है मतलब उन नामों से पुकारें लेकिन आज जो मैं वजीफा आपके सामने लेकर आया हूं इनशाला इनशाला अल्ला उला शरीक हमारे इस वजीफे को तो करने से वर्द करने से हर किस्म की परेशानियां तकलीफें बीमारियां सब खत्म कर देंगे इसी तरह अल्लाह ताला के दो सफाती नाम या काेरो या ना सफाती नाम कौन से या कादेरो या नाफे हो। जो बड़ा असर रखते हैं जो शख्स दिल की गहराइयों से इन नामों को पढ़ेगा इन शह अल्लाह शरीक हर हाजत पूरी करेंगे तो नाजिन जब भी कोई परेशानी है कोई मसला अचानक कोई मुसीबत आ जाती है तो ये दो नाम या हो या नाफे फौरन इसका वर्थ शुरू कर दे इनशाला मेरे बहन भाइयों इसके करने से कोई भी परेशानी नहीं होगी गम भी नहीं होगा कोई भी तकलीफ़ नहीं होगी इन शह तौर दूर हो जाएगा मगर परेशान नहीं होना घबराना नहीं चाहिए कोई भी गम कोई भी परेशानी आई तो फ़ौर आपने या कादिर हो या नाफिओ का वेट शुरू कर देना चाहिए इन शह तला कोई भी आजत होगी पूरी होगी अरे मगरब ने इस्लाम में ख़वान के हकूक़ के बारे में बहुत प्रॉपर कर का रखा है लेकिन शायद तो यह है कि जिस तरह के हकूक इस्लाम ने खात को दी है इसका तस्वर दुनिया के किसी और मजहब में नहीं पाया जाता कुरान हदीस की तालीमात को देखा जाए तो मालूम होता है कि बेहतरीन खावन उस शख्स को करार दिया गया है जो अपनी अहलिया की तमाम जरूरियात अपनी हैसियत के मुताबिक पूरी करता है इस्लाम में औरत के हकूक का इस कदर ख्याल रखा गया है कि मर्द के पास ये अख्तियार नहीं है कि चाहे तो अपनी एलिया के अखराज उठाए और चाहे तो उस पर ही उनका बोझ डाल दें बल्कि इस पर लाजम किया गया है कि वह अपने एहरिया के अखराज का मुनासिब तौर पर अहतमाम करे, अलब उसे तो यह गुंजाइश भी दी गई है कि वह अपनी बसात के मुताबिक जितना मुमकिन हो खर्च करें खूस जब कोई खातून बच्चे की परविश कर रही हो तो उसकी तमाम ज़रूरियात का बेहतरीन मुमकिन तौर पर ख्याल रखने का हुक्म दिया गया है इस्लाम ने घरेलू मसायद के बतरीक ऐसा हल के लिए यह असूल बयान कर दिया है कि महदूद जराए वाला खामद अपनी एहलिया पर अपने महदूद जराए के मुताबिक अखराजात करे और जो सैब असीयत है उस पर लाजम करार दिया गया है अपनी हसीियत के मुताबिक खोल कर खर्च करे यानी मर्द बुखर से काम न ले बल्कि जहाँ तक तो उसकी गुंजाइश हो अहलियत की जाय जरूरियात के लिए बाखुशी खर्च करे जब आप अपने घर वालों पर अपनी फैमिली पर खर्च करते हैं तो अल्लाह तबारक वाता आपके रिस्क में इजाफा करता है कोई किसी के ऊपर एहसान नहीं करता अल्लाह तबारक रिस्क देता है तो खर्च होता है वरना बंदे की क्या औकात कि वो एक रुपया भी बनाकर दिखाए एक पैसा बनाकर दिखाए अल्लाह देता है तो खर्च होता है जो बंदे को नजर नहीं आता हर वक्त अल्लाह ताला से शुक्र अदा करें हर वक्त से ताला से शुक्राने का नफल अदा करें शुक्र अदा करें हर वक्त अल्लाह अहमदल्ला कहें इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपके घरों में बरकतें ही बरकतें होंगी नफरतें खत्म हो जाएंगी बहन भाई आबाद होंगे बहन भाइयों के घर आबाद होंगे बेटियों के घर आबाद होंगे परेशानियां ख़त्म होंगी बस आपने वर्द करना जब भी कोई परेशानी हो जब भी कोई हाजत हो जब भी किसी किस्म की गमी हो तकलीफ हो घबराना नहीं है बस आपने जो है अल्लाह ताला के दो सफ़ाती नाम जो बताए या कादे रहो या नाफी हो इसी का विरध शुरू कर देना है अनगिनत पढ़ना है कोई उसका नहीं है कि कितना पढ़ना है रीमिट नहीं, नहीं है जैसे हो आप पढ़ते रहना है इन शह हो ताला, इन शह तल्ला तबारकवा आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा और गमी खत्म हो जाएगी परेशानी ख़त्म हो जाएगी दुआ के लिए हाथ उठाने या बार ताला इसमें जो गलतियाँ कुताही हो गई हो वजीफ़े में वर्ध में माफ़ करना मांगना नहीं आता बिन मांग ता फरमा अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न कर बड़ अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर बरे अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर बरकत दे आमिन सुब आमिन गोसेप इंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने लें बेलाइकून को प्रेस करें सदकह जारी है दूसरों का भी भला हो जाए देखने का बहुत शुक्रिया पीर साजुद संशा